दोस्तों ये हमारे पास गाड़ी आई है, ठीक है, टोयोटा की गाड़ी है। देखें इसमें प्रॉब्लम क्या आ रहा था, इसमें जब ब्रेक लगाई जाती थी साउंड आता था, आवाज़ आ रही थी, जिस वजह से ये क्या मसला था। ये देखें ये चाइना की अच्छी डिस्क नहीं है, ठीक है। ये देखें ब्रेक लगने में भी मुश्किल थी और ये हम इसको अभी रिप्लेस करने लगे हैं, ठीक है। देखें अभी पड़ी हैं डिस्कें, ठीक है, आवाज़ आ रही है। रिप्लेस ये हब को ख़राब कर देंगे बहुत जल्दी। अभी हम क्या करने लगे हैं, अभी हम ये रिप्लेस करेंगे, न्यू डिस्क लगाएंगे। ये देखें न्यू डिस्क है टोयोटा की ओरिजिनल। ये देखें अभी हम न्यू इंस्टॉल करेंगे, भाई इंस्टॉल करने लगे हैं। न्यू इंस्टॉल, न्यू इंस्टॉल हो रहा है भाई। देखें डिस्क अभी ये अभी डिस्क देखें इंस्टॉल हो चुकी है। अभी हम बुल टाइट कर रहे हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।